Good evening, everyone. Welcome to Institute of Competitive Studies powered by Food Tech Club. I am Kiran Muni Devnath, and today we are going to study about the biscuit manufacturing process, specifically the hard dough biscuit. So, in this presentation, I'll be taking you through the entire process, the machineries which are used, and specifically we'll be discussing about the formulation. Okay, about one of the hard dough biscuit. Okay, so let's begin. So these are the table of contents which we are going to discuss today. Okay, basic concepts regarding the biscuits and different types of biscuits based on the short dough and hard dough, depending on the dough quality and also depending upon the processing. Okay, then what are the ingredients? Basically, the general ingredients which are used for the manufacturing of biscuits. What are the critical parameters that are being checked? Okay, online and offline, FG and the online parameters. And what is the process and operational control, overall the process and operational control that we'll be going through. Then the rheology of the hard dough biscuit, machineries which are used, the basic machineries which are used for the manufacturing of the biscuit, the entire line. Okay. For example, you can see. Yeah, so hard dough, then the rheology and machineries and their usage. I think there is some issue with the pen. Then finally with the production of the Mari biscuit, okay, that we generally call as Mari biscuit. I'll be taking through the formulation and the process and the critical ingredients. What are the things which we need to look after during the selection of the ingredients. Okay, this flour hoga to wo kaise hona chahiye, okay, and like oil hai to how it should be and what will be the quality of that. So all those things will be taken. So in the basic concept, see, the biscuit, the term is derived from the Latin word bis coctus, which means twice baked. Why it is twice baked? Basically, in earlier times there was a initial baking and then again there was another drying process. So that is the reason it is called as twice baked or biscoctus. So the Latin word is biscoctus. And another term for this is similar to that is cookie, which is derived from the Dutch word. It is known as a quekzee, which means little cake. Okay. The consistency, the texture, there is a difference between the cookie and the biscuit. Biscuit will be little bit crispier, crunchier, those things, and the thickness will be less. Whereas in case of cookie, it will be a little bit thick. Okay. So biscuits is thoda zyada thickness hota hai. And there will be obviously the consistency of the dough will be different. Okay, the hard dough, short dough, that matter will come in, into effect. Okay, and there is also the means dough shortening process. Those things are there. Okay, and next classification. If you see, there are two types of classification which we can do for the biscuit. One is the classification based on the type of the dough. Okay, one is hard dough, another is short dough, and another is your third one is the soft dough. Hard dough is what which is having stiff consistency. Okay, where there is a gluten network is well developed, it is more elastic, extensible, and different types which can be categorized as semi-sweet, unsweetened, and savory biscuits. Okay, short dough biscuit. This is having a high level of shortening. Okay, there is a high level of shortening. Shortening means any kind of oils or fats and oils. Okay, so that the gluten structure network is loosened. That is what is happening there. Reduced extensibility. There is high level of sugar content, minimum gluten network. Consistency is like wet sand. There is another part that is called as soft dough, that is much more lowest consistent. Okay, so that can be poured, like there will be some nozzles through which that will be poured on the cups or the molders and it can be baked. So this is the overall thing. Based on the type of cutting or molding, this biscuit can be classified into four types. One is sheeting or cutting, that is for hard dough. There are some series of rollers are used in order to cut. In order to make the sheet formation after the dough. And then there is another called rotary molding. In rotary molding, what happens? You can see the third picture in the below, which is having this
where there is a molder is there. So through that, when the dough passes, the sheet passes, then this particular shape is the shape, it takes the shape of that particular mold. Okay, there is wire cutting, another, where the dough is extruded and then it is slides using a very sharp or tight wire. Okay, then third is the last one is the depositing, that is basically the soft dough. Okay, semi-fluid consistency, this is extruded through a nozzle and dropped on a baking sheet. So this particular depositing will have a different kind of shapes. It is not that it will be consistent shape will be there. So it is based on the speed of the nozzle, based on the surface area it is covering, and the obviously the baking temperature and other factors and leavening agents which has been used in that. Now for the hard dough biscuit, before going to the exact process, let us understand the basic overview of that. So basic ingredients which are used is flour, sugar, sodium metabol sulfate, chemically leavened yeast, and those things are there. Basic processing which will include that, what the four things are there: mixing, sheeting, baking, cooling. This is the basic core process for any kind of basic manufacturing. If it is short dough or hard dough, doesn't matter, this same thing will be followed. So in case of sheeting, what difference may be there? There will be some kind of molding, somewhere it will be depositing. But other things will be same. In mixing, there might be a pre-mixing where the dry ingredients are mixed together. Okay. But the steps is same only. After cooling, there will be packaging. Simple as that. Okay. A milk or milk egg wash can be applied after baking to enhance appearances, as well as sprinkled sugar or other similar granule garnish. Now, how these things are done, we'll be actually seeing the line where it is actually applied. Okay, so you can understand, apart from the general manufacturing, there is a need of the usage of this milk and milk egg wash, which can improve the appearance of the biscuit. Okay, even the sugar sprinkled biscuit, we can see that is there. So how it is done, we'll go through the slides and we can understand that. Then sensory attributes, compressed yeast is used at 0.5 to 2%. If you are using a high level of yeast, what will happen? There will be overproofing. Okay, and then it will collapse. Okay, the overproofing hoga, so in that case, what will happen? क्या होगी, कार्बन डाइऑक्साइड प्रोडक्शन बहुत ज्यादा होगा, फिर वो कलेप्स कर जाएगा बेसल आफ्टर बॉइलिंग के बाद, मतलब बेकिंग के बाद टूट जाएगा, ब्लिस्टर्स एंड ऑल दोस थिंग्स मे हैपन. ठीक है, फिनिशिंग में क्या है, बिस्किट्स कैन बी प्रोसेस्ड आफ्टर बेकिंग टू इंक्लूड अ क्रीम सैंडविच और कोटिंग. व्हाट इट मींस इज आफ्टर द बिस्किट इज बेक, आफ्टर दैट ऑल्सो यू कैन यूज सम काइंड ऑफ क्रीम सैंडविचिंग, आइसिंग और सम काइंड ऑफ कोटिंग, दोस थिंग्स कैन बी यूज. सो दिस इज द ओवरऑल ऑफ, you can say overall of a biscuit, and even for more to say about the hard dough biscuit, considering specification which is given in the ingredients. Now I am directly going to the process of the hard dough biscuit manufacturing, where these are the ingredients which are used, like wheat flour, sugar, glucose syrup, water, fats and oils, salt, emulsifier, milk and milk products, leavening agents, flavor, color. Okay, so these are the ingredients which are going to be used for the manufacturing of the hard dough biscuit. Now for the manufacturing of hard dough biscuit, what type of flour should be there? There is a specific need. Okay, the quality of the flour, which should be strong flour, which is having around 71 to 72% of starch, around 13.5% of moisture, around 10% of gluten forming protein. You might be knowing that for glutenin and gliadin are there. Gluten forming, so when we are washing with the water, there will be some soluble protein, there will be some protein which will be separated out, which is not water soluble. So soluble protein 1% max, and gluten forming protein around 9 to 10%. Sugar, which is around 2.5%, is good, and fat 1%. So this is the characteristic of the flour which is needed. For sugar, it should be maximum moisture 0.06%, maximum ash 0.03%. This is the requirement criteria. Glucose syrup 80% of glucose. Okay, so this is what it is. Now what are the parameters that we are going to check throughout the process? What are the parameters which are critical for the manufacturing of biscuit? Whether the mixing which is happening, okay, that they will be using some kind of horizontal mixer or the double two speed mixer, three speed mixer, different types are there. So whether the mixing is uniform or not, the consistency of the dough is uniform or not, what is the time of mixing? So while mixing, there is a stress. When there is a stress, then there is a rising temperature. So that temperature is also very important to maintain. If you are giving a resting period, that should not be much. Otherwise, what will happen? The temperature which has raised because of the mixing, it will reduce and it will have a negative effect on the dough. Now, shape and size of the dough piece, that is also important, because if the shape and size are not it is not maintained properly, then there will be issue in the processing. Then baking time is important. Baking temperature is important. Now, baking temperature for hard dough biscuits, it will be around, say, 100 degree to 200 degree Celsius. I am just giving a range. There will be some three zones accordingly. It varies.
Okay, in case of soft dough biscuit, because short dough biscuit, because the moisture is very high, then in that case we can use a temperature around 400 degrees Celsius maximum. Okay, 400 450 degrees Celsius tak bhi ja sakta hai. Then what is the oven output? How much is the cooling time? Okay, what will be the RPM of the mixture? All those things will be there. Metal detection. In metal detection, you can see the last picture and the right hand side corner. That is a metal detector where there are some test pieces are there, in which there will be some test pieces like FE, non-FE, SUS. Okay, let me just see whether I can write or not. There is some issue with the pen. It's not working. So what I am saying is, one is your FE. Okay, there will be. Why the pen is not? Okay, fine. I'll try with the mouse itself. There will be one non-FE. N stands for non. Okay, there is some non-FE. That is ferrous, non-ferrous. Okay, then there is one called SUS. Okay, I'm just talking about the metal detector part. Okay, this one is the metal detector. Okay, this is the metal detector. Now, this in metal detector, there will be some test pieces are there, the diameter of which determines the how much percentage of things are tolerable, and that is defined by the internal policy as per the, even as per the food safety standards and other international standards. Okay, and in FG parameters, what are things which is be checked? That is the moisture, ash, acid insoluble ash, total fat, sugar. So, we'll be also taking care of the what is the final product FG parameters, that also we'll see in this coming slide. Now, this is the overall process of any biscuit manufacturing. Okay, this is a flow chart. You will see the line as well. For any kind of biscuit manufacturing, this is the process which will be maintained. This is the, you can see the, say the blueprint. Okay, so first is pre-mixing. Pre-mixing, what happens? There will be some. The pen is not. Okay. Okay. So in pre-mixing, there will be some dry ingredients which will be mixed. Okay. There will be some formation of the cream formation. All those things will be there. So ingredient additions are there: sugar solution, milk solution. Then there is a preparation of the flour. Okay, where dry ingredients are mixed. There is additives which are added to that. What are the machineries which are used? Sugar grinder may be used, flour sifter may be used. Flour sifter is used in order to sift, for the sifting of the flour, so that some foreign particles or all those things can be separated. Then there is a mixing process where water addition is done, cream formation is done basically. And there will be adding the certain kind of shortening and all those things will be there. Milk products also might be added in that particular case. Okay, then there will be some emulsifiers that those can be added. So, वहाँ पे क्या use करेंगे? Mixers use कर सकते हैं, biscuit grinders use करते हैं. ठीक है, फॉर्मिंग में क्या है दैट वी हैव जस्ट अर्लियर वी हैव सीन दैट देयर इज अ रोटरी सिफ्टर सॉरी रोटरी मोल्डर आर देयर सो देयर विल बी सम लैमिनेटर सम गेज रोलर्स आर देयर वेयर द शेप एंड साइज फॉर्मेशन विल हैपन ऑफ द डो व्हिच मे बी फॉर्मड इनटू अ शीट मे बी फॉर्मड इनटू अ डिफरेंट काइंड ऑफ एज पर द रिक्वायरमेंट ऑफ द बिस्किट मे बी इट इज अ रोटरी मोल्डिंग और द वायर कटिंग और सम एक्सट्रूडेड कटेड थ्रू अ वायर वो सब सारी चीजें हो सकते हैं. बेकिंग में क्या है देन देर इज एन इंपॉर्टेंस ऑफ बेकिंग वहाँ पे टाइम एंड टेम्परेचर इज इम्पॉर्टेंट द मशीनरी विच इज यूज टू बेकिंग ओवन एंड बर्नर्स. नाउ यहाँ पे डायरेक्ट हीटिंग हो सकता है इनडायरेक्ट हीटिंग हो सकता है कन्वेक्शन एंड ऑल दोस थिंग्स पार्ट्स विल कम टू प्ले. इन कूलिंग देन इज फाइनल इज अ कूलिंग कूलिंग टाइम इज इम्पॉर्टेंट कूलिंग कन्वेयर इज बेसिकली द मशीनरी विच इज यूज एंड देर इज अ फाइनल पैकेजिंग. पैकेजिंग देर इज मेटल डिटेक्शन देर इज स्टैकर्स. स्टैकर्स मीन्स एक के ऊपर एक जो जैसे हम स्टैक करके रखते हैं दैट इज नोन एज स्टैकर्स. वहां पे क्या होता है कि बिस्किट जब हमारा अब बनता है ना एक पैकेट आप अगर देखेंगे तो उसमें आप स्टैक करके रहता है. सो देर इज अ सेपरेट स्टैकर लास्ट में जब हम वो देखेंगे वहां पे प्रोसेस में तो वहां पे क्या होता है वो बिस्किट स्टैक करते हैं देन फाइनली गेट स्टैक. फीडिंग शूट देर विल बी हॉरिजॉन्टल फ्लोर फिल्म रैप वेयर द पैकेजिंग बेसिकली हैपन देर मे बी वर्टिकल फिलिंग क्रीम सैंडविचिंग मे बी देर एट द एग्जिट ऑफ द दिस थिंग पैकिंग पैकिंग बाद में वहां पे हो सकता है देन देर विल बी कार्टन सीलिंग एंड ऑल दोस थिंग्स. चलो देन नेक्स्ट इज योर रियोलॉजी ऑफ डो बिस्किट. नाउ सी इन द एंटायर प्रोसेस देर आर some places where mechanical stress are given and some places where some relaxations are there. So where are the steps? What are the steps? One is your
okay, mixing and kneading, there we are giving the mechanical stress. Okay, then there is a dough resting, the where there is a resting, there is a row relaxation. Then there is a sheeting or gazing, where there is a gazing means the gradual decreasing of the sheet thickness, mechanical stress is applied. Then dough resting, where again relaxation is there. Cutting, mechanical stress, then transfer, again there is a dough relaxation. So this is the rheology of the hard dough biscuit. Any biscuit also, even for your soft dough biscuit, the same rheology applies. So this is the basic line of the production. The picture quality is not so good, but I have to show you the entire line. So let us understand from here. This is the part from where it starts. So this one is the hopper. Okay, ye aapka hopper hai, jahan pe the dough is dumped. Okay, so then this dough is passed through this system. Wahan pe kya hai? There is a two roll cut machine. Okay, there will be roller, set of rollers will be there. The sheet formation happens. Then this one, the third one is a rotary molder. Okay, you can see the third one is a rotary molder where there will be a wire molding may be there. There may be a this thing, rotary molding will be there. So rotary molding, suppose in this case it is rotary molder. Now this rotary molder, yahan se kya hota hai? Aapka actual biscuit ka shape lena start hota hai. Then there is a return conveyor, or we called as remnant, gathering remnant. So yahan se jo bhi scrap nikalta hai, now it is not scrap in terms of wastage, but it is again reused. Okay, molding ke baad jo biscuit ka shape lene ke baad jo extra part bach jata hai, that comes through this like this, and again it is dumped into the dough. So there is no wastage basically, not to reduce the wastage. So yahan se jo aata hai, yahan ke sidha yahan girta hai. Next, what happens, there is a here there is a transition machine, so it separates basically the scrap ko alag kar deta hai aur jo form ho gaya biscuit usko alag kar deta. Then there is a speed or gather, where in this particular machine salt or sugar, whatever is needed, the dry ingredients are added. ठीक है, ऊपर से वहां पे ऐड किया जाता है, स्प्रिंकल किया जाता है. ठीक है, देन देयर इज अ एग स्प्रेयर, दिस इज एन एग स्प्रेयर, उसके ऊपर एग स्प्रे कर दिया जाता है, लिक्विड एग. ओके, प्रॉपरली लिक्विडफाइड एकदम उनसे बन के उसको स्प्रे किया जाता है. देयर आर सम नोजल्स थ्रू व्हिच इट इज स्प्रेड, जस्ट स्प्रे होता है. देन इट्स एंटर्स इनटू द स्टव मशीन. ये आपका ओवन है. ओवन से पहले वाला जो पोर्शन है, जो आपके अंदर, इसके अंदर जो जा रहा है, दिस कन्वे दिस वी कॉल्ड स्टोव नेट. दिस एंटर स्टोव मशीन, where stove net sending machine, this is known as stove net sending machine, matlab inlet conveyor, you can say inlet of the oven. Okay, then there is an exit, ye wala aapka oven ho gaya. Then there is a stove net importing machine, yahan se aapka yahan se nikal jata hai. Then this 14 number 1 is the oil spray machine. Okay, this line is used for, you can use it for hard dough, short dough, any type of biscuit. Okay, so yahan pe aap kya kar sakte hain, jaise hum log dekhte hain, suppose aap, if you say about 50-50 biscuits are there, no, the oil spraying happens from here. ठीक है, यहाँ पे जैसे ऑयल स्प्रे होता है. ठीक है, उसके बाद क्या है, देयर इज अ कन्वेयर, दिस इज बेसिकली द कूलिंग कन्वेयर. ओके, दैट वी कॉल एज रेफ्रिजरेटिंग और सेंडिंग मशीन, दैट्स ओके, फाइन, नॉट एन इशू. तो यहाँ से कूलिंग कन्वेयर उसमें चला जाता है. उसके बाद क्या होता है, ये जो पार्ट है यहाँ पे सॉर्टिंग होता है. ठीक है, यहाँ पे स्टैकिंग, सॉर्टिंग, ये सब सारा चीज यहाँ पे होता है. उसके बाद आफ्टर सॉर्टिंग इट गोज इन टू पैकेजिंग. सो 17th इज द पैकेजिंग. सो दिस इज द ओवरऑल प्रोसेस, स्टार्टिंग फ्रॉम द हॉपर से लेके आपके पैकेजिंग तक का जो टोटल प्रोसेस है बिस्किट मैन्युफैक्चरिंग का, ये है. नाउ लेट अस अंडरस्टैंड दीज थिंग्स. यहाँ पे क्या है, ओवरऑल मशीन, ओवरलैपिंग मशीनरी. एक मैंने जो सबसे पहले कहा है, यहाँ पे आपका डो जाता है, उसके बाद देर इज ओवरलैपिंग मशीनरी. तो यहाँ पे क्या होता है, बेसिकली जैसे मान लीजिए आपके थर्ड, जैसे ऊपर वाले फर्स्ट फ्लोर या मेजरनाइन फ्लोर में आपका डो का एक्चुअली बल्क वहां पे बन रहा है, वहां से नीचे आपको डंप करना, या फिर जनरल ऐसे अगर कोई कंस्ट्रक्शन है, दिस इज व्हाट इज ओवरलैपिंग मशीन. तो यहाँ पे क्या होता है कि वर्टिकल नीडिंग दो मशीन के साथ इसको यूज किया जाता है, ये वाला टिल्ट होता है. ठीक है, जैसे यहाँ पे डायग्राम में दिखाया, इट टिल्ट्स, कि वो ऐसे ही आ जाके टिल्ट होके इस हॉपर में गिरता है. ओके, यहाँ से ऐसे टिल्ट होता है, तो ये जाके इस हॉपर में गिरता है. ओके, सो ये वाला जो यहाँ से हो गया, यहाँ पे टिल्ट हुआ, यहाँ पे जाके हॉपर में गिरा. यहाँ पे तो पूरा पोर्शन ऊपर का नहीं दिखाया गया, लेकिन ये हॉपर में गिरा है, इतना आप समझिए. ठीक है, फिर क्या है, टू रोल कट मशीन. इसमें क्या है, ये जो सेट ऑफ रोलर्स है उसमें थ्रू से जाते हैं, तीन सेट ऑफ रोलर्स है. अब किसमें कितना थिकनेस होगा, दैट आई विल टेल यू लेटर. ये पहले हम प्रोसेस को समझ लेते हैं कि मशीन कैसे काम करता है. यहाँ पे क्या होता है, द डो मस्ट बी रोल्ड टू प्रॉपर साइज बिफोर फॉर्मिंग हार्ड बिस्किट बाय फॉर्मिंग मशीन. तो ये फॉर्मिंग मशीन में इसके थ्रू, ये जो आप देख रहे हैं, ये दिस सर्कल्स डिनोट्स द रोलर. ओके, ये रोलर के अंदर से ये जैसे आपका डो जाता है तो शीट फॉर्मेशन होता है, एंड देयर इज अ ग्रेजुअल डिक्रीज इन द शीट थिकनेस. ओके, यहाँ पे जितना थिकनेस है, देखिए यहाँ जाके शीट थिकनेस एकदम कम हो जाता है. अगर 5 mm यहाँ पे होगा तो यहाँ पे जाके 1.5 mm हो जाएगा. दिस इज हाउ इट इज.
यहाँ से जैसे मतलब ये वाला जो है ना, इसके अंदर से इसके ऊपर से जाता है, दिस पिन जो है, दिस पिन से अंदर से जाके तो ये जो बड़े जो रोलर्स आपको दिख रहे हैं इसके बीच से निकलता है, इट एंटर्स थ्रू द सेंटर, यहाँ से निकलता है. देन देर इज द रोटरी मोल्डर, मतलब ये वाला जो मशीन है, सेवंथ वाला जो मशीन, सॉरी सिक्स वाले से पहले, फिफ्थ वाला जो मशीन है ना, ये वाला बेसिकली आपका रोटरी मोल्डर. वहां पे क्या होता है, देर इज अ फॉर्मिंग मशीन. तो यहाँ पे ये कैसा दिखता है हम आगे भी देखेंगे. पहले भी एक मैंने पिक्चर में, एकदम स्टार्टिंग के पिक्चर में आपको दिखाया था, लेट मी शो यू अगेन. सी द थर्ड वन द लास्ट, एकदम नीचे जो है ना, थर्ड वन जो है ना, दिस काइंड ऑफ आपका मोल्डिंग वगैरह रहता है, ठीक है. सो दिस इज वॉट इट इज. तो यहां से जैसे आपका मोल्डिंग, यहाँ पे आपका मोल्डिंग हुआ, मतलब फॉर्मिंग, फॉर्मेशन मशीन में आपका फॉर्म हो गया, तो यहाँ पे बड़े रोलर्स होते हैं, ऊपर छोटे रोलर्स होते हैं, उसके थ्रू से जाता है जाके आपका इस कन्वेयर में, आपके जो बिस्किट के मतलब जो मोल्ड होकर निकल के आते हैं वो वाले इसमें आ जाते हैं. सो इट कम्स इन दिस पर्टिकुलर कन्वेयर. देन देर इज अ स्प्रेड और गैदर द सॉल्ट और शुगर मशीन. व्हाट हैपेंस हियर, द शुगर और द ग्राइंडेड शुगर एंड सॉल्ट, व्हाटएवर द पार्टिकल साइजेस एज डिफाइंड बाय द इंडस्ट्री और द कंपनीज पॉलिसी, तो वो क्वालिटी कंट्रोल पैरामीटर्स के हिसाब से जितना भी आप साइज रखना चाहते हैं, तो दैट विल बी पोर्ड हियर एंड फ्रॉम हियर इट विल बी स्प्रिंकल्ड ऑन द कन्वेयर विच विल बी हैविंग द, यहाँ से जो आपके बिस्किट्स का फॉर्म लेके आए हैं द फॉर्म्ड बिस्किट्स विल बी ऑन ऑन दैट बिफोर बेकिंग. ओके, वहां पे वो गिर जाता है. सो यहाँ पे आप सीसम शुगर एंड सीसम इवनली ऑन द सर्फेस ऑफ द बिस्किट विच इंक्रीज इज कैरेक्टरिस्टिक्स एंड फ्लेवर. तो ये तो हमको समझ में आ गया. देन देयर इज एक्स स्प्रेयर, मैंने जैसे आपको बताया था, दीज आर द नोजल्स, यू कैन सी देयर आर नोजल्स. ओके, सो लिक्विड एग इज पुट इन टू दिस हॉपर एंड थ्रू दिस नोजल्स इट इज स्प्रेड ऑन द बिस्किट. चलो नेक्स्ट इज ओवन. नाउ दिस इज द ओवन. नाउ ये वाला जो पोर्शन है ना अपना 11 वाला, दिस इज द ओवन. ओवन क्या है, इसमें क्या है, पर्पज इज बेकिंग. ये तो समझ में आया, इनलेट में अंदर जाता है, देन देर इज अ बेकिंग, मतलब देर इज अ टाइम टेम्परेचर कॉम्बिनेशन. तो कितना टाइम लगता है, कितना टेम्परेचर लगता है, दैट वी विल सी. जनरली यहाँ पे मैंने आपको पहले बताया भी था, दैट इज अराउंड योर 100 to 200 डिग्री सेल्सियस फॉर हार्ड डो बिस्किट, वहाँ पे रहेगा. टाइम भी अराउंड 3 to 4 मिनट रहता है, वो डिपेंड करता है, ठीक है. देन देर इज अ ऑयल आउट स्टोव मशीन, मतलब इसमें जैसे ये वाला स्प्रे ऑयल मशीन हो गया, स्प्रे ऑयल मशीन में ऑयल स्प्रे करते हैं, उसके एग्जिट में जो एक मशीन रखता है दैट इज वी कॉल एज आउट स्टोव मशीन. तो रेमिनेंट जो भी आपका ऑयल रहता है वो नीचे गिर जाता है, मतलब उसको हम रिसाइकल भी कर सकते हैं, और बाकी तो चलो आपका चले जाता है, फिर ओवन से निकल जाता है. नाउ नेक्स्ट जो हमने बताया था एकदम लास्ट में जो है, दिस इज द योर 16th वन. ओके, 16th वन में क्या है, देर इज अ सॉर्टिंग, सॉर्टिंग मोल्डर. यहाँ पे क्या होता है, ये जो यहाँ से जैसे माना बिस्किट्स आते हैं, यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे ये स्टैक बनते हैं, ठीक है. यहाँ पे आप, मेरा पेन काम नहीं कर रहा है, अदर आई कुड हैव शोन यू, मतलब कैसे टाइप के ऐसे, एक सेकंड का, लेट मी जस्ट सी. आपके जो बिस्किट्स है ना, ऐसे ऐसे करके आपके स्टैक्स बनते हैं, ठीक है. ये मैंने वर्टिकल दिखा दिया, इस बेसिकली आपका ऐसे अगर हॉरिजॉन्टल में देखोगे ऐसे बनते हैं. ड्राइंग उतना अच्छा नहीं है, जस्ट आप समझने के लिए स्कीमेटिक बना रहा हूँ. द साइज ऑफ द बिस्किट विल बी सेम, ऑब्वियसली विल नॉट बी डिफरेंट. तो ऐसे करके स्टैक बनता है, ठीक है. ये आपका स्टैक बन गया, तो ये स्टैक बनने के बाद दिस गोज टू योर पैकिंग रैपिंग सेक्शन, ठीक है. यहाँ पे पैकेजिंग में चला जाता है. थोड़ा सा आप कोऑपरेट कीजिए, क्योंकि इसमें पैकेजिंग लिखने में थोड़ा सा अलग सा हो गया, ठीक है. सो इट इज अंडरस्टूड. सो ये बेसिकली यहाँ पे स्टैक बनता है, देन वो पैकेजिंग में चला जाता है. नाउ नाउ वी आर गोइंग टू द एक्चुअल प्रोसेस गाइड फॉर द मैन्युफैक्चरिंग ऑफ मारी बिस्किट. जो मारी बिस्किट हमें अवेलेबल है उसका कैसे बनता है, क्या क्या चीज देखना पड़ता है, व्हाट आर द फीचर्स ऑफ दैट, उसका आपका एफजी का क्वालिटी पैरामीटर्स क्या क्या रहते हैं, रॉ मेटेरियल्स के क्या क्या चेक्स होते हैं, दोज थिंग्स एवरीथिंग, व्हाट विल बी द ओवन टेम्परेचर, कैसे करना है, एवरीथिंग विल बी डिस्कस्ड हियर, ठीक है. लो एक चीज एक एक करके देखते हैं. ओके, डो हैव स्ट्रॉन्ग डेवलप्ड ग्लूटेन विच गिव्स एन इलास्टिक डो विच इज शीटेड एंड कट. क्लियर हो गया, यहाँ पे स्ट्रॉन्ग डो से बनता है जिसका आपका ग्लूटेन कंटेंट अच्छा हो, इलास्टिक होता है एंड इट इज शीटेड एंड कट, ठीक है. यहाँ पे शीटिंग होता है, क्लियर हो गया. इट ऑफन श्रिंक्स एट द फर्स्ट स्टेज ऑफ द बेकिंग, तो ये हमें ध्यान रखना पड़ेगा, फर्स्ट स्टेज ऑफ बेकिंग में थोड़ा श्रिंक होता है. सो व्हाट एवर द साइज ऑफ द, मतलब ये जो डायमीटर हम रख रहे हैं, सो दिस शुड बी इस टाइप का होना चाहिए ताकि वहां पे जितना हमने यहाँ पे कट किया है इट इज बिट मोर देन द एक्चुअल डायमीटर,
यहाँ पे कितना डायमीटर रहता है वो भी बता दूंगा, 60 to 52 सेंटीमीटर का एमएम का रहता है, वो सारे बता देंगे। तो इसमें क्या है, थोड़ा सा ज्यादा रखना पड़ता है क्योंकि देयर इज अ टेंडेंसी ऑफ श्रिंकेज। मतलब ये अगर ये जितना आपका डायमीटर दिख रहा है सेम साइज का अगर आपका मोल्ड रहेगा तो इससे छोटा भी निकलेगा, ठीक है। सो देयर शुड बी लिटिल डोज हैव लो शुगर एंड फैट, ये तो हमें पहले ही पता था। वाटर कंटेंट टिपिकली 12% रहता है और मारी को जनरली स्टील बैंड में बेक किया जाता है। ह्यूमिडिटी इन द फर्स्ट पार्ट ऑफ द बेकिंग इज इम्पॉर्टेंट टू अचीव गुड वॉल्यूम एंड स्मूथ सर्फेस स्टीम। बिस्किट्स आर बेक टू लो मॉइस्चर कंटेंट, कितना रहता है 1.5 to 3% मॉइस्चर। नाउ अब देख लीजिए मारी बिस्किट का क्या प्रोडक्ट स्पेसिफिकेशन होता है, ये हमें बनाना है। दिस इज द फाइनल प्रोडक्ट विच यू हैव टू मेक। तो क्या क्या है, एक तो देखो मारी बिस्किट का थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन यहाँ पे हमने दिया है, दैट इज वन इज योर इट इज वेरी मच फेमस थ्रू आउट योर यूरोप एंड एशिया। एंड अगर फिजिकल एट्रीब्यूट देखेंगे तो इट इज लाइट क्रिस्प, इट्स अ डेलिकेट टेक्सचर, बहुत इजिली टूट जाता है, विथ टेल कलर द गोल्डन कलर का रहता है, क्लियर स्मूथ फिनिश। डायमेंशन कितना रहता है 66 mm डायमीटर, ठीक है। ये जो आपका बिस्किट का डायमीटर है, दिस टोटल लेंथ यहां से लेके यहां तक का जो टोटल लेंथ है दैट इज योर 66, ओके दिस इज योर 66। तक यहां से अगर ये हम खींचेंगे, सो ये डायमीटर चेक करने का अलग गेज होता है, ठीक है, वो आई हैव नॉट शोन दैट पिक्चर हियर। तो यहाँ पे आपका कितना हो गया 66 mm का ये डायमीटर रहता है। और ये जो आपका थिकनेस है, मतलब वन बिस्किट का थिकनेस, सपोज कीजिए ये वाला पार्ट जो है, ओके, या फिर यहाँ से अगर ऐसे देखें कि ये पोर्शन जो है, दिस इज हाउ मच, दिस इज योर 6 mm, वेट अराउंड 8.3 ग्राम, वो वेरी कर सकता है। अपियरेंस इज स्मूथ क्लियर प्रिंटिंग, कलर क्या है पेल गोल्डन, ओके, मॉइस्चर विल बी 1.5%, दीज आर द मेजर पैरामीटर्स ऑफ द एफसी। अब वहां पे मीडियम प्रोटीन फ्लावर, मतलब कितना परसेंट, 9% अराउंड कुछ फ्लावर, 9 to 10% का फ्लावर मीडियम प्रोटीन फ्लावर यूज करेंगे। इसमें SMS, मतलब सोडियम मेटाबाइसल्फाइड सल्फाइड, वो ऐड किया जाता है टू डेवलप अ सॉफ्ट एक्सटेंसिबल डो, थोड़ा सा सॉफ्ट बनाने के लिए ताकि खाने में अच्छा रहे, हार्ड बाइट कम हो, ठीक है, इज अ डिफेक्ट कॉल्ड हार्ड बाइट। ये द डोज आर मिक्स्ड ऑन हॉरिजेंटल मिक्सचर, कैसे दिखता है मैं दिखाऊंगा नेक्स्ट स्लाइड में, एंड टेम्परेचर इज 40 to 42 degrees Celsius। ये जो आपका टेम्परेचर है ना, दिस टेम्परेचर इज इम्पॉर्टेंट वेन यू आर मैन्युफैक्चरिंग दिस बिस्किट, वेन द डो इज फॉर्म, वहां पे देर इज अ स्ट्रेस एज आई टोल्ड यू इन द रियोलॉजी, वहां पे टेम्परेचर इंक्रीज होता है, तो टेम्परेचर 40 to 42 degrees Celsius होता है। वंस दैट टेम्परेचर अचीव, वी शुड नॉट गिव मच मोर टाइम फॉर इस रिलैक्सेशन, अगर उसको हम वैसे रख देंगे देन देर विल बी रिजल्ट इन द क्रैक्स इन द फाइनल फॉर्मेशन ऑफ द बिस्किट, बहुत सारे डिफेक्ट जनरेट हो जाएंगे। तो हमें वो टेम्परेचर को मेंटेन करना है, जैसे ही डो बनता है इमीडिएटली शीटिंग कर लेना है, ठीक है। चलो नेक्स्ट इज द जो एक्चुअल चीज है रेसिपी, ठीक है, सब रेसिपी करते हैं। तो दिस इज लाइक इज द रेसिपी ऑफ द मारी बिस्किट। सो फ्लावर कितना होना है, यहाँ पे मैंने दो टाइप का रेसिपी दिया है, ठीक है, वन इज योर ए, ठीक है, एक आपका बी है, ठीक है। इसमें डिफरेंस क्या है, बी वन इज सी ए वन इज द स्टैंडर्ड वन, ठीक है, जो ए है ए इज द स्टैंडर्ड वन, स्टैंडर्ड, ओके, एस टी डी, ओके, एंड द बी बी इज द क्वालिटी, हाई क्वालिटी, कैन से हाई क्वालिटी, ओके। सो ए वन इज द स्टैंडर्ड वन, स्टैंडर्ड में क्या है फ्लावर आपका अगर 100% फ्लावर है तो कॉर्न फ्लावर विल बी 4.41, मेज फ्लावर कितना रही 14.70 पर ग्रैनुलेटेड शुगर ली 25.59, दिस यू कैन कंसीडर एज अ परसेंटेज और यू कैन कंसीडर एज अ ग्राम, ओके, 100 ग्राम का है तो इसके हिसाब से आपका 4.41 ग्राम ऐसे हिसाब से होगा, ठीक है। इनवर्ट सिरप कितना होगा 7.94, इन केस ऑफ बाकी बटर वे पाउडर मर्जरीन, देखिए यहाँ से आपको पता लग जाएगा बटर वे पाउडर मर्जरीन व्हेन यू आर यूजिंग वी आर एक्चुअली इंक्रीजिंग द फैट कंटेंट, वी आर इंक्रीजिंग द प्रोटीन कंटेंट। सो इसके लिए हम कह रहे हैं कि द बी वाला जो पार्ट है, मतलब दिस टेल्स यू बेसिकली दिस बी इज द फॉर्मेशन ऑफ ए हाई क्वालिटी मारी बिस्किट। नाउ शॉर्टनिंग कितना है 11.03, वेयर एज हियर वी आर नॉट यूजिंग एनी काइंड ऑफ शॉर्टनिंग, मतलब यहाँ पे मैंने कोई किसी टाइप का शॉर्टिंग यूज नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, सम वनस्पति वगैरह वी आर नॉट यूजिंग। लेसिथिन 0.57, हियर इट इज 0.50, लिटिल बिट ऑफ चेंजेस आर देयर, सॉल्ट 0.88, हियर इट इज 0.70, सोडा
मतलब सोडियम बाइकार्बोनेट वगैरह, सो दैट इज विल बी अराउंड 0.67, इट विल बी 0.58. ओके, एसीपी विल अराउंड 0.08, 0.16. प्रोटीएज, प्रोटीएज द एंजाइम टू ब्रेक डाउन द ग्लूटेन, तो सो दैट देयर इज अ सॉफ्ट सॉफ्टनेस विल कम इन द डो, सो दैट विल रिजल्ट इन द मच मोर पैलेटेबल और मच मोर बाइट, थोड़ा बेटर रहता है. प्रोटीज देंगे तो 0.02, 0.02, 0.02 सेम. ओके, सोडियम मेटाबॉल सल्फाइड 10% सॉल्यूशन, वो भी सेम है आपका 0.02. होल लिक्विड एग, हेयर वी आर यूजिंग इन बी, देर इज अगेन द क्वालिटी, हाई क्वालिटी पैरामीटर. ठीक है, ये इंग्रेडिएंट जो है एमोनियम बाइकार्बोनेट 0.73, 0.33, वाटर 26.47, 17.95. सो दिस इज स्कीमेटिक ऑफ द मारी बिस्किट का फॉर्मुलेशन में क्या क्या चीज होता है. नाउ सी क्रिटिकल इंग्रेडिएंट्स के तौर पे क्या क्या है. फ्लावर शुड नॉट एक्सीड 9% प्रोटीन. ओके, एज आई सेड शुड नॉट एक्सीड 9%, एज आई सेड इट्स अ मीडियम प्रोटीन फ्लावर जो है उससे बनाना है. ठीक है, सो कॉर्न फ्लावर और मेज, देखो एक फ्लावर हो गया, ये आपका वीट फ्लावर हो गया, नेक्स्ट इज कॉर्न फ्लावर, मेज फ्लावर. ये क्या होता है, इफ यू आर ईडिंग एडिंग दैट, सो इट रिड्यूसेस द टोटल ग्लूटेन कंटेंट. ओके, रिड्यूसेस द टोटल ग्लूटेन कंटेंट. अगर टोटल ग्लूटेन कंटेंट रिड्यूस होगा, सो इट विल हैव अ मोर टेंडर ईटिंग बिस्किट, मतलब खाने में आपको थोड़ा सॉफ्ट लगेगा, मजा आएगा, मतलब ऐसा हार्ड बाइट टाइप का नहीं लगेगा, इट विल बी सॉफ्ट. सो उसको करने के लिए, मतलब ग्लूटेन भी फॉर्मेशन करना है, एंड देन देर इज अ नीड टू शॉर्ट, देर इज अ नीड टू सॉफ्टन द ग्लूटेन नेटवर्क. ठीक है, उसको भी थोड़ा बहुत ब्रेक करना है, दिस इज व्हाट इट. देन देर इज अ सोडियम मेटाबॉल सल्फाइड विच इट विल मॉडिफाई द प्रोटीन टू मेक सॉफ्ट एक्सटेंसिबल, प्रोटीन को मॉडिफिकेशन करेगा. ठीक है, ओके, नेक्स्ट मिक्सर. अभी जो मिक्सिंग करते हैं, दिस इज एन एग्जाम्पल ऑफ हॉरिजेंटल टाइप ऑफ आपका मिक्सर. यहाँ पे दो ब्लेड्स दिख रहा है, तो दिस विल रोटेट, ऐसे करके ऐसा रोटेट होता है. ठीक है, आप अगर समझ रहे हैं, इस टाइप से रोटेट होता है. तो मिक्सर इज यूज्ड इन ऑल इन वन मिक्स. ओके, ऑन ए हॉरिजेंटल मिक्सर, मिक्सिंग इज क्रिटिकल टू डेवलपिंग द सॉफ्ट एक्सटेंसिबल डो, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. जस्ट ए सेकेंड. ओके, सो मिक्सिंग टाइम इज अराउंड 20-25 मिनट्स. तो यहाँ पे हमको टाइम मिल गया, कितना टाइम है, मिक्सिंग टाइम इज 22-25 मिनट्स. ओके, डो टेम्परेचर इज 42 डिग्री सेल्सियस, हमने पहले भी डिस्कस किया था. हाई डो टेम्परेचर विल रिजल्ट इन अनस्टेबल डो, दिस इज एन इम्पॉर्टेंट फैक्टर. दिस पॉइंट इज एन इम्पॉर्टेंट फैक्टर, अनस्टेबल डो हो जाएगा, डो विल बी अनस्टेबल इफ इट इज हाई. सो 42 डिग्री सेल्सियस तक ही हमें मेंटेन करना है. देयर इज नो स्टैंडिंग पीरियड. ओके, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, एज आई टोल्ड यू, दिस टेम्परेचर नीड्स टू बी मेंटेन. इफ यू आर गिविंग दिस स्टैंडिंग पीरियड और रेस्टिंग यहाँ पे अगर हम दे रहे हैं, देन इट विल रिजल्ट इन क्रैकिंग. ओके, इट इज नॉट रिटन हियर, इट विल रिजल्ट इन क्रैकिंग. डो इज डायरेक्टली यूज टू मेंटेन द टेम्परेचर, डायरेक्ट जैसे आपका ये टेम्परेचर होता है वो डायरेक्टली यूज कर लेते हैं, कहीं पे कोई रेस्टिंग या स्टैंडिंग नहीं होता है. जस्ट कीप इन माइंड, मारी बिस्किट जब बनाते हैं हार्ड डो बिस्किट में, देर विल बी नो रेस्टिंग टाइम, डायरेक्टली उसको हम डो को डायरेक्टली यूज किया जाता है. मिक्सिंग टाइम 22-25 मिनट्स हो गया, डो टेम्परेचर 42 डिग्री सेल्सियस हो गया. फ्लावर उसमें 9% प्रोटीन का यूज करना है. अ हॉरिजॉन्टल मिक्सर इज यूज्ड. नाउ नेक्स्ट इज व्हाट, फॉर्मिंग. फॉर्मिंग मतलब वहां पे जाके मुझे बिस्किट को शेप देना है. ठीक है, तो यहाँ पे देखो, ये दिस इज द हॉपर. ठीक है, दिस इज द हॉपर. ओके, यहाँ पे आपका मिक्सिंग कहीं पे ऊपर कहीं पे हो रहा होगा. तो दिस इज, आई थिंक दिस इज द कूलिंग कन्वेयर देयर सेंडिंग. तो यहां से ये वाला हॉपर में आया, देन यहां से जाता है, देन यहाँ पे देर आर सम सेट ऑफ रोलर्स. ठीक है, तो फॉर्मर मेरा कहाँ पे रहे, दिस इज द फॉर्मर. ठीक है, सॉरी दिस इज नॉट द फॉर्मर, ये नहीं है, एक सेकेंड. ये आपका हॉपर हो गया, हॉपर से यहाँ से आता है, आके यहाँ पे शीटिंग होता है, शीटिंग होने के बाद फॉर्मर यहाँ पे है. ठीक है, यहाँ पे फॉर्मर होता है क्योंकि आपका रिटर्न शूट जो है ये वाला है. ठीक है, फॉर्मिंग होने के बाद जो आपका बचता है, जो बिस्किट्स हैं इसमें जाते हैं. ठीक है, ये एरिया में आपके बिस्किट्स हो गए. ठीक है, और ये वाला जो है रिटर्न शूट से होके, यहाँ से होके ये जाके अगेन आपके हॉपर में गिरता है, जो स्क्रैप रहता है, मतलब जो बचा रहता है. तो द डो मे बी लैमिनेटेड, बट डोज मेड विथ SMS आर यूजुअली शीटेड. कहाँ पे, आप जब सोडियम मेटाबॉलाइट सल्फेट यूज कर रहे हैं तो यूजुअली उसको शीटिंग किया जाता है विदाउट लैमिनेशन. ठीक है,
लैमिनेशन शीटिंग में क्या डिफरेंस है? लैमिनेशन में क्या होता है कि सेम लेवल में आपको दो रोलर के ऊपर से बीच में से ट्रांसफर किया जाता है, ठीक है, ज्यादा कुछ डिफरेंट कुछ नहीं है। चलो, डो स्क्रैप इनकॉर्पोरेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड शुड बी वेरी इवन एंड कंसिस्टेंट। जो डो स्क्रैप यहाँ पे बनता है वो कंसिस्टेंट होना चाहिए, इवन होना चाहिए। सो यहाँ पे जनरली सम पीपल मे बी यूज सम मैकेनिकल फोर्सेस टू मेक इट इवन, हो सकता है, ठीक है। द टेम्परेचर ऑफ द स्क्रैप डो शुड बी एज क्लोज एज पॉसिबल, ये भी ध्यान में रखना है, एज पॉसिबल टू द न्यू डो। डो शीट रिडक्शन शुड बी जेंटल एंड शुड नॉट एक्सीड रेशियो 2.5:1। ये जो डो शीट है ना, यहाँ पे आपके तीन रोलर्स हैं, हम देखते हैं कितना कितना गैप्स है। देखो यहाँ से तीन रोलर से पास होता है, ठीक है, यहाँ से ये तीन रोलर से पास होता है। अब फोर्सिंग रोलर गैप शीटर 18 mm का, सबसे पहले जो आता है 18 mm का शीट निकल जाता है, ठीक है। उसके बाद जो आता है उसमें आपका 9 mm का रहता है गेज गैप जो है ना, यहाँ पे इससे पहले भी एक आपका शीट जो फर्स्ट शीट निकलता है ना, यहाँ पे दो शीट निकल सकते हैं, उससे दो फर्स्ट शीट निकलता है, उसमें आपका 18 mm, देन देयर इज अ 9 mm, देन फर्स्ट गेज रोल जो होता है, फर्स्ट गेज रोल में आपका, दिस इज अ फर्स्ट गेज रोल वेयर इट इज 5.7 mm का निकलता है। उसके बाद आपका कितना आता है, 2.5 mm का आता है। फाइनल गेज जो यहाँ से जो शीट निकलता है दैट विल हैव अ 1.1 mm आपका फाइनल गेज, ठीक है। तो यहाँ पे जो ये वाला शीट है इसका जो थिकनेस होगा दिस विल बी 1.1 mm, ये ध्यान में रखें, ठीक है। उसके बाद क्या है, कटिंग थिकनेस कितना है मेरा, 1.3 mm, ठीक है, थोड़ा सा फूलता है कटिंग थिकनेस 1.1, ओके। द डो श्रिंक एंड रिक्वायर गुड रिलैक्सेशन बिफोर कटिंग, तो कटिंग से पहले थोड़ा अच्छा रिलैक्सेशन देना पड़ता है, तो उसके लिए एक कन्वेयर भी लगाया गया जाता है, ओके। तो ये जैसे हमने शीट बनाया उसके बाद एक रिलैक्सेशन के लिए कन्वेयर दिया गया है, तो वहां पे थोड़ा श्रिंकेज होता है ताकि जहां जितना श्रिंक होना है हो जाए, उसके बाद फिर थोड़ा ठीक हो जाए, ठीक है। सो ये चीज है। So separate cutting and printing rolls on the rotary cutter, separate cutting and printing rolls on the rotary cutter are recommended to achieve good tear printing and docker rolls. Separate cutting machine हम use कर सकते हैं, ठीक है। Next is your baking. Now in baking, ये आपका baking oven है, ठीक है, this is the interior baking oven. अगर हम वो line देखेंगे, so see, this is the baking oven. Okay. Okay. यहाँ पे आपका क्या पैरामीटर्स हैं, बेकिंग टाइम इज 5 to 6.5 मिनट्स, टेम्परेचर जो प्रोफाइल है देखो 200 to 220 180, मतलब 200 फिर 220 देन 180, दिस इज द प्रोफाइल, ओके। मॉइस्चर लेस देन 1.5%, ये मेंटेन करना है, ठीक है। अ हाइब्रिड ओवन इज आइडियल विद डायरेक्ट गैस फायर्ड जोन्स फॉलोड बाई इनडायरेक्ट रेडियंट और कन्वेक्शन जोन। ओवन के अंदर विल इन द नेक्स्ट क्लास विल बी सीइंग द इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ द ओवन, इसमें मैंने डाला नहीं, इसमें क्या है उसमें पता चल जाएगा कि डायरेक्ट गैस फायर ओवन कैसा होता है दिखने में, तो उसमें इसमें हाइब्रिड वाला यूज करने से बेटर रहता है फॉर मारी बिस्किट, ओके। देन द कन्वेक्शन जोन विल ड्राई द प्रोडक्ट, तो कन्वेक्शन जोन है उसको पहले ड्राई कर देगा, ठीक है, एंड एंश्योर ए इवन ब्लेंड, एंश्योर ए लो मॉइस्चर ग्रेडियंट बिटवीन द सेंटर ऑफ द बिस्किट। यहाँ पे देखो लो मॉइस्चर ग्रेडियंट बिटवीन द सेंटर ऑफ द बिस्किट एंड द सरफेस, मतलब कि जैसे आपका नोजल्स मान लीजिए ऐसे आपका बर्नर्स हैं, ठीक है, ऐसे आपके यहां से कुछ बर्नर्स निकले इसके अंदर मैं कह रहा हूं, ठीक है, बर्नर्स निकले, तो ये आपको यहाँ बर्नर का जो सेटिंग है ना, यहाँ पे सेटिंग से उसको एडजस्ट इस तरह से करना पड़ेगा ताकि बीच में जो है द सेंटर विल हैव लिटिल बिट मोर टेम्परेचर सो दैट द मॉइस्चर इज लो एट सेंटर, क्योंकि सूखना साइड से स्टार्ट होता है हमें भी पता है, तो इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा सेंटर में जो है ना यहाँ पे थोड़ा हाई टेम्परेचर देना पड़ता है, तो वो हम कैसे कर सकते हैं, बाय एडजस्टिंग द नॉब। कूलिंग का क्या है, नेक्स्ट, कूलिंग टू बेकिंग टाइम शुड बी एटलीस्ट 1.5:1 रेशियो, जो रेशियो है कूलिंग टू बेकिंग टाइम का क्या होगा, 1.5:1, मतलब कूलिंग 1.5 है तो बेकिंग 1 है, डेढ़ गुना ज्यादा करना पड़ता है, ठीक है। एल्स में रिजल्ट इन चेकिंग, अगर ऐसा नहीं करेंगे तो क्या होगा, चेकिंग मीन्स बेसिकली क्रैकिंग, इसको और दूसरा टर्म्स में क्या कह सकते हैं, क्रैकिंग, क्रैकिंग। नेक्स्ट नाउ, तो हमें पता चल गया कैसा प्रोसेस है, क्या करना पड़ता है, क्या क्या सारे इक्विपमेंट्स यूज होते हैं। नाउ द इंपॉर्टेंट पार्ट इज द रॉ मटेरियल्स जो हम यूज करेंगे उसका सिलेक्शन कैसे करना है।
इफ यू आर यूजिंग अ फ्लावर, फ्लावर क्या क्या होना चाहिए, देखो दीज आर वैसी वेरी कॉमन गुड क्वालिटी सॉफ्ट पीट फ्री फ्रॉम इन्फेस्टेशन, इम्प्योरिटीज नहीं होना चाहिए, कोई पेस्टिसाइड्स नहीं होना चाहिए, ठीक है, केमिकल नहीं होना चाहिए. शुड नॉट बी ट्रीटेड विद एंजाइम, एंजाइम से ट्रीटमेंट होगा तो प्रोटोलाइटिक एंजाइम होगा तो पहले से ही उसका आपका सॉफ्ट बन जाएगा, विल बी नॉट बी ऑफ एनी यूज. शुड नॉट कंटेन एनी केमिकल एडिटिव्स, ठीक है, नहीं होना चाहिए. अपीयरेंस शुड बी गुड वाइट कलर फ्री फ्रॉम ब्रान पार्टिकल्स, दिस इज इंपॉर्टेंट, अदरवाइज देयर विल बी डिफरेंट काइंड ऑफ अपीयरेंस, आपका बिस्किट का जो अपीयरेंस वो खराब हो सकता है, कंसिस्टेंसी ऑफ द डो माइट नॉट मेंटेन, ठीक है. ऑर्डर शुड नॉट, शुड बी फ्री फ्रॉम एनी मस्टीनेस, मस्टीनेस फॉर फॉरन ऑर्डर, मस्टीनेस का मतलब क्या, जैसे कोई भी अगर कहीं पे थोड़ा मॉइस्चर ज्यादा होता है तो ये एक अलग सा फ्लेवर, एक अलग सा सॉरी ऑर्डर नहीं फ्लेवर नहीं, अलग सा एक ऑर्डर आता है ना, गंदा सा स्मेल आता है, दैट इज कॉल्ड एज मस्टीनेस. बेसिकली वो बिकॉज ऑफ द ग्रोथ ऑफ मोल्ड समटाइम्स इट हैपेंस, ठीक है, फफूंदी जिसे बोलते हैं मोल्ड. टेक्निकल स्पेसिफिकेशन फॉर स्टार्च क्या क्या है, 74 स्टार्च होना चाहिए, दिस इज फॉर फॉर फ्लावर सॉरी. मॉइस्चर शुड बी अराउंड 14%, प्रोटीन पहले ही बताया था 7%, ग्लूटेन फॉर्मिंग 1%, योर सॉल्युबल फैट 1%, एश 0.5%, ठीक है. कॉर्न फ्लावर प्रोटीन फ्री स्टार्च एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम मेज, ठीक है, मेज से जो फ्लावर निकलता है जिससे हम प्रोटीन अलग कर देते हैं उसको हम कॉर्न फ्लावर बोलते हैं, दिस इज एडेड टू सॉफ्टन द डो, ठीक है. देन शुगर शैल बी फ्री फ्रॉम इम्प्यूरिटीज, इम्प्यूरिटीज नहीं होना चाहिए, इन्फेस्टेशन नहीं होना चाहिए. अपीयरेंस क्या होना चाहिए, फाइन व्हाइट क्रिस्टलाइन सॉलिड फ्री फ्लोइंग, देयर शुड नॉट बी एनी लम्प्स, ठीक है. स्वीट टेस्ट फ्री फ्रॉम एनी ऑर्डर्स. टेक्निकल स्पेसिफिकेशन देख लेते हैं क्या है, 0.06% मैक्स मॉइस्चर एश 0.03%. पार्टिकल साइज अगर देखें तो इट अराउंड जो सीव का सीव साइज है 276-300 में आएगा, तो मैक्सिमम इतना इस हिसाब से जाएगा, ठीक है. कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन अगर देखेंगे 16-26% रहेगा. आइसिंग शुगर मैक्सिमम हेल्ड एट अगर 100 यूएम में देखेंगे तो दैट शुड बी 6% उसमें आपके स्टे होना चाहिए, उसे ज्यादा नहीं होना चाहिए. सो दिस इज द पार्टिकल साइज. नेक्स्ट नेक्स्ट इज योर इंग्रेडिएंट स्पेसिफिकेशन. नाउ सॉरी इंग्रेडिएंट स्पेसिफिकेशन का नेक्स्ट पार्ट क्या है, इन्वर्ट सिरप. इन्वर्ट सिरप क्या है, इन्वर्ट सिरप में कैसा होना चाहिए, इट शुड बी योर, इट इज बेसिकली 70% सॉलिड. क्या इन्वर्ट सिरप क्या होता है, शुगर सुक्रोज को हाइड्रोलिसिस करने से जो एसिड हाइड्रोलिसिस से जो बनता है दैट इज नोन एज इन्वर्ट सिरप. तो 50-50 मिक्सचर्स ऑफ डेक्सट्रोज और फ्रुक्टोज, ये जो इसमें क्या रहता है, डेक्सट्रोज और सुक्रोज फ्रुक्टोज रहता है, दोज आर बेसिकली रिड्यूसिंग शुगर एंड इट लीड्स टू मेलार्ड रिएक्शन. जो ब्राउनिंग होता है ना, ब्राउनिंग इसमें क्या होता है, अमाइनो एसिड्स गेट्स रिएक्टेड, तो उसके साथ रिएक्ट होकर ब्राउनिंग जो होता है दैट हैपेंस. तो इस तरह का आपका कुछ इन्वर्ट सिरप दिखता है दिस वन, ठीक है. डो फैट और शॉर्टनिंग वो सेम चीज, देयर शुड नॉट बी एनी इंप्यूरिटीज, इट शुड अपीयर क्लीन, ओके, ब्राइट, एंड इट इज व्हेन इट इज मेल्टेड इट शुड बी क्लीन एंड ब्राइट. ऑर्डरलेस होना चाहिए, फ्री फ्रॉम एनी रैंसिड, ओके, देयर कैन बी एनी हाइड्रोलाइटिक, देयर शुड नॉट बी एनी हाइड्रोलाइटिक और ऑक्सीडेटिव रैंसिडिटी, रैंसिड फ्लेवर नहीं होना चाहिए, ओके, कोई फॉरेन फ्लेवर नहीं होना चाहिए, ओके, एंड शुड बी मेड प्राइमरी फ्रॉम वेजिटेबल ऑयल. वेजिटेबल ऑयल से ही जनरली होना चाहिए, अगर देर इज सम नीड देयर कैन बी वी कैन एड सम लिटिल बिट ऑफ हाइड्रोजनेटेड फिश ऑयल, वो भी एड कर सकते हैं. टेक्निकल स्पेसिफिकेशन में क्या जाएगा, फ्री फैटी एसिड्स मैक्स 0.08, ठीक है, जो ऑयल क्वालिटी होगा वो हमें देखना पड़ेगा, 0.08% मैक्स रहेगा एज पर ओलेइक एसिड. परऑक्साइड वैल्यू कितना होना चाहिए, मैक्सिमम 1, ओके. मॉइस्चर 0.1% एंड स्लिप मेल्टिंग पॉइंट, दिस इज इंपॉर्टेंट, एज पर द ब्रिटिश स्टैंडर्ड इट शुड बी 34-37 degrees Celsius, इतना होना चाहिए. बटर इट इज बेसिकली द डेयरी फैट सॉलिड्स ऑब्टेन फ्रॉम द मिल्क एंड प्लास्टिसाइज विद वाटर, इसमें कोई स्पेसिफिकली कुछ नहीं है, 16% वाटर बोला था, 16% वाटर रहेगा, ठीक है, सो अराउंड 84% फैट इनटू देयर, ओके, सो दिस इज द थिंग. देन मार्जरीन और बटर में क्या डिफरेंस है, हमें पता है, उसमें क्या होता है, इट्स अ ब्लेंड ऑफ फैट. तो ब्लेंड ऑफ फैट में क्या है, वहां पे यूजुअली वेजिटेबल फैट रहेगा, उसमें ब्लेंड रहेगा, उसमें प्लास्टिक अगेन विद 16% ऑफ वाटर. वे पाउडर इज अगेन इफ यू आर यूजिंग हाई, इफ यू आर प्रोड्यूसिंग हाई क्वालिटी योर मारी बिस्किट, देन देयर विल बी यूसेज ऑफ योर वे पाउडर. वे पाउडर में बटर भी यूज होता है, उसमें क्या होगा, वे पाउडर में क्या है, दिस इज बेसिकली द बाय प्रोडक्ट ऑफ चीज एंड इट इज ड्राइड वे फ्री फ्रॉम एनी फैट. तो वे पाउडर जो रहेगा इट नॉट कंटेन एनी फैट एंड इज अ ड्राई पाउडर. सो ड्राई वे है तो इसका मतलब दैट विल बी एडेड ड्यूरिंग द प्री मिक्सिंग. नेक्स्ट नेक्स्ट इज योर लेसिथिन. ओके दिस इज अ सर्फेक्टेंट, सो दैट इज ऑप्टेन फ्रॉम द सोया सोयाबीन्स. ओके सोयाबीन्स जो होते हैं, ये जो दिख रहा है आपको सोयाबीन्स, हाँ, तो ये वाला आपका लेसिथिन है, ऐसा दिखता है, ठीक है. सो 50-50 मिक्सचर ऑफ डेक्स, आई एम सॉरी दिस इज अ कॉपी पेस्ट हो गया, जस्ट इग्नोर दिस वन, ये नहीं है, दिस इज अ कॉपी पेस्ट ऑफ द प्रीवियस वन, ठीक है, इसे छोड़ दीजिए. अमोनियम बाइकार्बोनेट क्या क्या है, उसमें वोलेटाइल सॉल्ट
एक वोलेटाइल सॉल्ट है जो अपॉन हीटिंग क्या लिबरेट करता है, इसका काम क्या है, कार्बन डाइ सॉरी इसका काम क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करना, ठीक है। सो अमोनिया गैस रिलीज करना है वाटर, और रिमेन रहता है अमोनिया गैस और वाटर, ठीक है। 99% प्योर इज प्रेफरेबल, मतलब कार्बोकार्बोनेट जो है 99% प्योर इज प्रेफरेबल। सोडियम बाइकार्बोनेट इज एन एरेटिंग एजेंट, एरेटिंग एजेंट में क्या होता है, CO2 और H2O निकलता है हीटिंग करने से, क्या छोड़ देता है, सोडियम कार्बोनेट छोड़ देता है एज ए रेसिडुअल सॉल्ट, ओके, इट इज लेफ्ट। सोडियम कार्बोनेट क्या करता है, इट हैज, ये जो सोडियम कार्बोनेट बनता है ना रेसिडुअल सॉल्ट, इट हैज अ सॉफ्टनिंग एक्शन, ये हमें चाहिए। और ये क्या करता है, दूसरा चीज डार्क करता है बिस्किट। नाउ यहाँ पे एक टिप है, क्या टिप है, अगर हम सिर्फ सोडियम बाइकार्बोनेट को हीट करते हैं, इफ यू आर हीटिंग ओनली सोडियम बाइकार्बोनेट, इट विल गिव अ सॉफ्टनिंग एंड डार्कनिंग, दोनों होगा, ठीक है। एक तो समझ में आया, सोडियम कार्बोनेट रिलीज होगा और आपका रेसिडुअल सॉल्ट के तौर पे जो सॉफ्टन भी करेगा डार्क भी करेगा। बट अगर हम इसको विथ एनी एसिड हीट करते हैं तो जो कार्बन डाइऑक्साइड है, सारा कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो जाएगा, ठीक है। पहले एक्चुअली सिर्फ सोडियम बाइकार्बोनेट को हीट करेंगे तो हाफ 50% रिलीज होता है, बाकी नहीं होता है। बट इफ यू आर हीटिंग विथ एसिड, ऑल कार्बन डाइऑक्साइड विल गेट रिलीज, ठीक है। इस केस में क्या होगा, देर विल बी नो सॉफ्टनिंग एंड डार्किंग, ओके, सिर्फ एरेटिंग एजेंट हिसाब से काम करेगा। चलो, एसिड कैल्शियम फॉस्फेट ऑल्सो नोन एज मोनो कैल्शियम फॉस्फेट, ओके, इसका दूसरा नाम क्या है, मोनो कैल्शियम फॉस्फेट, यूज इन कंजुगेशन विथ सोडियम बाइकार्बोनेट अमोनियम कार्बोनेट सॉल्ट, सोडियम क्लोराइड विच इज यूज एज अ फ्लेवर एनहांसर, ठीक है। ऑल्सो कंट्रोल द रेट एंड एक्सटेंट ऑफ फर्मेंटेशन, फर्मेंटेशन को पे रोक लगाने के लिए भी सॉल्ट का काम रहता है, ओके। द लास्ट वन नेक्स्ट इज योर SMS, द सोडियम मेटाबेस सल्फाइड, दैट इज द Na2S2O5, दैट इज अ रिड्यूसिंग एजेंट फॉर द मॉडिफिकेशन ऑफ द स्ट्रेंथ ऑफ ग्लूटेन इन डो, उसके लिए यूज करते हैं। प्रोटोलाइटिक एंजाइम के तौर पे, प्रोटोलाइटिक एंजाइम क्यों यूज करते हैं, अगेन एज आई सेड, ये जो डो होता है उसको थोड़ा सॉफ्टन करने के लिए, जैसे आपका ग्लूटेन नेटवर्क बना है उसको थोड़ा सॉफ्टन करने के लिए प्रोटोलाइटिक एंजाइम यूज होता है, दैट इज बेसिकली द प्रोटीज जो आपके प्रोटीन्स को ब्रेक डाउन करते हैं, ठीक है। एक तो वो हो गया, दूसरा है अगर प्रोटीन को ब्रेक डाउन नहीं करेंगे तो फिर अमीनो एसिड के साथ रिएक्शन कैसे होगा, मेलर रिएक्शन कैसे होगा, फॉर दैट ऑल्सो इट इज इम्पॉर्टेंट। तो रेकमेंडेड एंजाइम जैसे एक है बायोकेक BSC प्रोफिक्स 100P, ये आप यूज कर सकते हैं। सो आप लोग इफ यू आर गोइंग टू बिकम एन एंटरप्रेन्योर, इफ यू वांट टू मैन्युफैक्चर सम काइंड ऑफ बिस्किट्स, यू कैन टेक इट इज अ गाइडिंग मटेरियल, सो बेसिकली फॉर द मारी बिस्किट यू कैन ऑल्टर द इंग्रेडिएंट्स अकॉर्डिंगली एंड यू कैन गो फॉर इट। चलो द नेक्स्ट स्लाइड, एंड दिस इज द लास्ट स्लाइड, वेयर दिस इज एक्चुअली द बिस्किट्स डिफेक्ट्स। Now here all the defects are not for the hard dough biscuit, this is overall general defects of the biscuits. Hard dough biscuits के लिए generally आपका क्या क्या रहेगा, hard white रह सकता है, blisters रह सकता है, ठीक है, आपका shrinkage हो सकता है to some extent and breakage और cracking हो सकता है, ये चार चीज जो है generally आपके hard dough biscuits में दिखते हैं। Spreading आपका basically soft dough या short dough biscuit में दिखेगा, reverse